हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आबिद एके एंड वेलकम टू टेक्सोर। ओके, तो यहाँ पर अगर आपको आपके हॉटस्टार की एप्लीकेशन में साउंड नहीं आ रहा है, वॉइस नहीं आ रही है, आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है कोई भी वीडियो में, या वो वीडियो हो या फिर आप लाइव क्रिकेट देख रहे हो, आपको आवाज़ नहीं आ रही है, तो यहाँ पर मैं आपको उसका सलूशन बताऊंगा। वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आपको एक बात का मेक श्योर कर लेना है। यहाँ से पहले हम बैक आ जाते हैं। सबसे पहले हम एक बार फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से अभी आप मेरी बात ध्यान से सुनिए। हो सकता है एक बार मेक श्योर कर लीजिए आपका स्पीकर ऑन है या फिर नहीं, स्पीकर में पानी वगैरह तो नहीं चला गया है, कुछ इशू तो नहीं है, इस बात का ध्यान रखिए, ठीक है। अभी यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाने के बाद मोर सेटिंग्स करना है। सबसे नीचे आप देख पाएंगे, यहाँ पर आप नीचे करेंगे तो बैकअप एंड रीसेट। डरिए मत, रीसेट नहीं करवाने वाला हूँ आपके फ़ोन को। आपको बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक कर लेना है। सिंपली यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स मिल जाएगा। क्लिक करके यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और आपको पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड आपको डाल देना है। इससे होगा क्या, अगर आपकी कुछ परमिशन से रिलेटेड या साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर वो सही हो जाएगी। पास्ट में मेरे साथ ऐसा हो चुका है। मैंने बहुत सी वीडियो बनाई है कि मेरा साउंड आता ही नहीं था क्योंकि मैंने कुछ गलत सेटिंग्स कर दी थी परमिशन से रिलेटेड। तो रीसेट ऑल सेटिंग्स कर देंगे तो आपकी वो सेटिंग्स सही हो जाएगी, डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अभी ये करिए और ट्राई करिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं। अगर नहीं तो आप यहाँ पर एक और स्टेप है, इसे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर हमें अपने एप्लीकेशन मैनेजर में आना है। यहाँ हमें अपने हॉटस्टार की एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है। ये रही हॉटस्टार की एप्लीकेशन। करना है एक बार यहाँ पर हमें फोर स्टॉप। यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है, ये जो स्टोरेज की परमिशन है, ये परमिशंस इनेबल हो और एक माइक्रोफोन की भी इनेबल होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रख लेना है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर अभी भी आपका नहीं होता है तो सिंपली आपको अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है। आपको टाइप कर लेना है वहाँ पर, जैसे हॉटस्टार ओल्ड वर्जन, ये मैंने टाइप किया और इसे मैंने सर्च कर लिया। सर्च किया तो यहाँ पर ये वेबसाइट ओपन होती है। तो यहाँ पर हमें एक ओल्ड वर्जन डाउनलोड कर लेना है कोई सा भी और इसे इंस्टॉल करना है। लेकिन इंस्टॉल करने से पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने ओल्ड वाले हॉटस्टार को, उसके बाद ही आपको इसे डाउनलोड करना है, नहीं तो आपको ऐप नॉट इंस्टॉल्ड का एरर आएगा। तो अगर अभी भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपका स्पीकर डैमेज हो चुका है, पूरा ख़राब हो चुका है, तो शायद उसके लिए आपको जाना पड़ सकता है रिपेयरिंग की शॉप में। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में बताइए, मैं आपको उसका सलूशन बताऊंगा। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।